कप सिरप पी 11 शिशुंकर मृत्यु पर गिरफ होइछन्ति डाक्टर। कोल्ड ड्रिप कप सिरप पाई प्रेस्क्राइब करथिबा डाक्टर को गिरफ करुछि मध्य प्रदेश पुलिस। सेबडे तमिलनाडु मध्य प्रदेश पर कोल्ड ड्रिप कप सिरप बैन करुछि केरल। लैबोरेटरी परीक्षार औषध निम्न मानर एवं अपमिश्रित जनापड़ा पर ये बड़ कार्यानुष्ठान। कप सिरप रे मिसुछि जीवन नेबा भली डायल्थिन ग्लाइकन। तमिलनाडु रे विवादीय सिरप कोल्ड ड्रिप बिक्री पर प्रतिबंधक लगा जायछि। राजस्थान सरकार मध्य राज्य औषध नियंत्रकों को निलंबित करी कंपनीर औषध बंटन बंद करछन्ति। आज संपर्क में केंद्र स्वास्थ्य मंत्रालय गुरुत्वपूर्ण बैठक डाकिছে। बैठक अपराह्न 4टारे अनुष्ठित होब। समस्त राज्य एवं केन्द्रशासित अंचल केंद्र स्वास्थ्य सचिव, प्रमुख सचिव, स्वास्थ्य सचिव, औषध नियंत्रक एथिरे शामिल हेबे। सेबडे 2 वर्षरू कम बयसर शिशु को कप सिरप न दबा पाई केंद्र सरकार पक्षरु मार्गदर्शिका जारी। समस्त राज्य और केंद्र शासित अंचल को मार्गदर्शिका जारी करिछि केंद्र स्वास्थ्य मंत्रालय। समस्त राज्य केंद्र शासित अंचल सरकार एवं डाक्तरखाना गुड़िक ए मार्गदर्शिका कड़ाकड़ी भाव में पालन करने कहुछि। सर्दी काश कप सिरप न दबा कर्तृपक्ष परामर्श देछन्ति। मध्यप्रदेश कप सिरप नमूना परीक्षा लैबोरेटरी को पठा जाउछि। साधारणतः 2 वर्षरू कम बयसर शिशु को कप सिरप सेवन पाई सुपारिश करा जाए नाही। केवल वयस्कों को डाक्तर परामर्श क्रमे कप सिरप दिया जाए थे। तेबे ये सब भितरे बैन होइछि कोल्ड ड्रिप कप सिरप। कहीं बैन है ये कोल्ड ड्रिप कप सिरप पिलांकर कप सिरप को नहीं मृत्यु संख्या वृद्धि पाई। कोल्ड कप सिरप पी 11 शिशुंकर जीवन जाइछि। मध्यप्रदेश और राजस्थान मृत्यु पर कटकणा जारी करा जाउछि। अनेपटे लैबोरेटरी परीक्षार औषध निम्न मानर बोली जनापड़ी। कप सिरप रे अपमिश्रित होइतिबा जनापड़ी। कोल्ड ड्रिप सिरप नमूना 48.6% डायलिथिन ग्लाइकन रहुछि, जहा फल ब्रुकक एवं यकृत समस्यार संभावनार अधिक आशंका रही। यह औषध व्यवहार पाई असुरक्षित बोली विशेषज्ञ कहते। समस्त उपलब्ध स्टॉक सेल करने निर्देश दिया। परवर्ती निर्देश पर्यंत नष्ट किंबा विक्रय न करने निर्देशनामा जारी करा जाउछि। ये बैन करा जाइछि कप सिरप को। 11 शिशुंकर जीवन चली जाइछि, जा परवर्ती समय डाक्तर को मध्य गिरफ करा जाइछि। कोल्ड ड्रिप कप सिरप पाई प्रेस्क्राइब करथिबा डाक्तर को मध्य प्रदेश पुलिस गिरफ कर साछि। डॉक्टर सुनील अग्रवाल आम सहित जोड़ी होती। डॉक्टर अग्रवाल आपन को स्वागत करुछि कनेक्ट न्यूज को। आपन तो जानिबा पाई चाहबु जो खबर को नहीं वर्तमान समय सारा भारत रे चर्चा करा जाउछि, कारण कोल्ड ड्रिप कप सिरप पी केमती 11 जन शिशुंकर जीवन चली जाइछि एवं ये रिपोर्ट जेतेबेले सामना को आसुछि तापरे चिंता करबा पाई बाध्य करा जाउछि। वर्तमान समय कप सिरप शिशु मान को बारण करा जाउछि। तेबे प्रथमतः ये कप सिरप रे कोन इंग्रेडिएंट थाए जाकि शिशुंक पाई हानिकारक? आपण देखंतु जो कप सिरप कोल्ड ड्रिंक काली बैन करा गला जोटा रिपोर्ट आसिला जे तार कोल्ड ड्रिंक रे जो मात्रा रे रहबा कथा से मात्रा बहुत अधिक अछि। डायल्थिन ग्लाइकन एटा गोटे केमिकल कंपाउंड तार जेति लिमिटेशन रहबा कथा ताकू बहुत बहुत अधिक अछि। एंड एक्चुअली जना पड़िला जे जोटी मैन्युफैक्चर हुए जोटा गोटे बेस बना जाए गोटे कप सिरप बनेबा पई से बेस रो बहुत लिमिटेशन बहुत कम मात्रा रे डायल्थिन ग्लाइकन और आम सब जोटा आपंकर एसिड रखा जाए इथिलीन ग्लाइकल जो केमिकल कंपाउंड सेटा अपमिश्रित हुए सेटा अडल्ट्रेशन हुए सेटा कंटामिनेशन हुए और से पिला मानकर जिते किडनी डैमेज ब्रेन डैमेज होगी डेथ हो जाए। तो ये 9टा जीवन आउ 2टा जीवन 9टा जीवन एमपी रू 2टा जीवन आपंकर राजस्थान भी चलीगला। आपन को मन पकई देवी 2020 एमती होता जम्मू से 12 जन जीवन जाइला पिलांकर 2022 आपन गांबिया 20 जन जोटार मैन्युफैक्चरिंग कप सिरप आम इंडिया रू नहीं कहीं केमती बारंबार होती। तेणु ये गोटे प्रश्न उठेगी जो मैन्युफैक्चरिंग एजेंट से ड्रग कंट्रोलर जोटाक प्रति मान निर्धारण करती प्रति मलिक्यूल एक्टिव फार्माकोलॉजिकल इंग्रेडिएंट एपीआई मान निर्धारण करती तो से आउ टे स्ट्रिंजेंट हवा कथा जमी अडल्ट्रेशन हम ना भविष्य में आम अति स्मल स्मल छोट छोट शिशु जीवन नजीव यहाँ प्रति ध्यान दवा कथा। ये मुझे कहे ओडावासी को पैनिक हूँ ना कहीं कोल्ड ड्रिंक जो सिरपटा से केवल एमपीडी ही बिक्री होता और से कंपानी केवल एमपीडी ही माल दूसरा। तेणु आमर से औषध ना बर्तमान आउ जोटा 2 जन डेथ होता डेक्सामेथासोन कंटेनिंग सिरप इन राजस्थान में तो सहीटा भी सेमती दुईटा स्टेट में बर्तमान सब कप सिरप बैन कर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया फैमिली वेलफेयर जो नीति निर्धारण कर आजिका डेट में प्रति शिशु को 2 वर्ष तले कहतु 5 वर्ष तले कहतु कौन लोक
मन इच्छा कि ओभर काउंटर किଣିକି न खातु कहीं ठंडा गोटे जिन गोटे रोग जोटा कि बिना मेडिसिन भी भल हो जाए पारासिटामल आंटीहिस्टामिनिक आप घरेलू उपचार करंतु भल हो तो से किसी पानिक हेबा दरकार नहीं बट मु गोटे कथा कहबी जे प्रति थर जदि एमती होउची अनेक थर आम देखुचे डाक्तर को गिरफ्त करागला एक्चुअली मैन्युफैक्चरिंग एजेंट जो तैयारी होती अडल्ट्रेशन है धर मु गोटे डाक्तर मुझे आज लिखिली मुझे जानी से मानता ठीक से मानता खराब कहीं आमको जो देखा पड़ो सब औषध को आम बिलीव करूँ आम गुड कंपनी गुड मॉलिक्यूल बट इफ अडल्ट्रेशन मैन्युफैक्चरिंग लेवल डाक्तर कि फार्मासिस्ट कि ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन लोकर किसी माने नहीं तो ये एगेन प्रश्न करेंगे जो मैंने अच्छा आपंकर ड्रग कंट्रोलर माने जो मैंने ड्रग निर्धारण मान निर्धारण कर मान को करंतु डॉक्टर अग्रवाल पूर्व अनेक थर खबर सामना को आसी भाव में कफ सिरप पी शिशुंकर जीवन चली जाइए पूर्व अनेक थर ये खबर आम आनी सामना को किंतु आप देखु कि जज ड्रग कंट्रोलर जो मैंने रोचते से कहीं ठीक भाव में निरीक्षण करूना कहीं मान जांच करूना ये प्रश्न कहीं उठुनी मैडम से प्रश्न उत्तर है आजिकल एपीआई माने जोटा हूँ एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट गोटे गोटे औषध धरतु क्रोसिन भितर पारासिटामल अच्छी आम कहूँ एपीआई यही सब मलिक्यूल को लेकिन गोटे पिला खाइबा गोटे बेस बना जाए से बेसटा महू या लिपिड से समय गोटे मनीष मात्रा गुड किसी ना कि गोटे अडल्ट्रेशन हबार चान्स अच्छी मिनिमाइज करने प्रति क्वालिटी कंट्रोल आपंकर गवर्नमेंट तरफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया फैमिली वेलफेयर तरफ सीरीज को गोटे विभाग अच्छी जोटा कि आप सेंट्रल ड्रग जो स्टैंडर्ड क्वालिटी कंट्रोल रोल अच्छी कौन स्टैंडर्ड कंट्रोल बिना अनुमति कौन गोटे सिरप भी भारत वर्ष में बिक्री हो पार ना प्रति स्टेट में भी स्टेट स्टैंडर्ड कंट्रोल सीरीज स्टेट विभाग भी अच्छी तेणु मुझे यही विभाग में जो मैंने अच्छा तत्पर हूँ क्वालिटी चेक इंजेक्ट करंतु जेमिति एमिति अवस्था आगकु न हो निहाती भाव में क्वालिटी चेक कर निहाती आवश्यकता रोचे ड्रग कंट्रोलर जो मैंने रोचते से मानक को निर्धारण करंतु कारण छोट छोट पिलांकर जीवन कथा डॉक्टर अग्रवाल आपन जानापी चाहिए साधारणतः जो मैंने शिशु रही जदि से ठंडा काश लगी रही आप कौन प्रेस्क्राइब करती आमे देखु मु गोटे गवर्नमेंट हॉस्पिटल शिशुभवन कटक अच्छी अबिका भी मो हॉस्पिटल भितर अच्छी आमर गोटे साधारणतः ठंडा काश ज्वर एवं काली 75 जन आडमिशन होती मुझे 60 जन होती ठंडा काश ज्वर आ 60 जन बयस हो 2 वर्ष तले तो आम केमी मैनेज करूँ ज्वर अच्छी पारासिटामल दौचु से गोटे कथा नाक ब्लक हो सलाइन नाजल ड्रप दौचु दुई ठंडा आउ नाकर पानी आउ सर्दी आम आंटीहिस्टामिनिक लिवोसेट्रिजिन कि सेट्रिजिन सिरप ये सब अलग अलग मिलूँ आम गवर्नमेंट तरफ मिलूँ एंड इट इज अवेलेबल इन निरामय गोटे स्टोर अच्छी आमर तो लोक मैंने नहीं आम ठीक करूँ जो मैंने ओभर द काउंटर से मेडिसिन पाँच रहा काश कथा जो काश धई आकार आसे आम ब्रोंकोडाइलेटर साल्बुटामल कि साल्बुटामल देखिए भल करूँ अधिका काश आम नेबुलाइजेसन दौचे आम पाखे नेबुलाइजेसन गोटे गैस अच्छी जोटा कि 3 मिनिट पर्यटन दि जाए से आम भल करुचे तेणु एक्चुअली मुझे कहबी कफ सिरप रोल ही ना माने खाली आप ठंडा ठंडा दिंतु ज्वर ज्वर दिंतु नो आंटीबायोटिक आउ यही पद्धतिटा जिते सब लोक मैंने माने पिला बेसी काशिला से ओभर द काउंटर गोटे काश औषध आनिकी देते ये जिन बंद करूँ से निकटस्थ स्वास्थ्य कर्मचारी और आपन डाक्तर कि कौन मेडिकल कर्मचारी परामर्श डाक्तर परामर्श नहीं औषध दिंतु आम भाव उपचार रोचे कि डॉक्टर अग्रवाल हाँ घरोई उपचार अच्छी अच्छी मैडम आप ठीक कथा आप देखो आम कहूँ गोटे लाइन जो भाइराल फीवर आप ट्रिटमेंट कले 7 दिन न ट्रिटमेंट कले 1 वीक अर्थ है आप ट्रिटमेंट करूँ न करूँ गोटे सेल्फ लिमिटिंग डिजीज ऑटोमेटिक भल हो जाए कारण पिलार इम्यूनिटी भल थाए तो घरोई उपचार लोक मैंने महू दिखती काढ़ा दिखती आप मन पकाते कोविड दिन जो कोविड मेडिसिन ना आम कौन करते जिंक खाऊे विटामिन डी खाऊे इम्यूनिटी बढ़ाऊे ज्वर हेल्ले पारासिटामल खाऊे से काढ़ा नहीं आम निजक निजे भल करते कफ को भल कर जिन आपंकर एनी कफ एंड कोल्ड को आम करवा जब अधिका है कम्प्लिकेशन है निकटस्थ स्वास्थ्य अधिक कम्प्लिकेशन होउछि शिशुंक क्षेत्र में निकटस्थ डाक्तरखाना को नियंतु किंतु एभली भाव में कफ सिरप दुकान पचारिक आनिक दिंतु ना कारण वर्तमान समय कफ सिरप 11 शिशुंकर जीवन जिते चली जाइए डाक्तर गिरफ होती किंतु ये प्रश्न आसूची जो ड्रग कंट्रोलर माने रही से कहीं यार मान को जांच करूना जिते एक सिरप आसूची बाजार को पूर्व तार मान जांच हबार निहाती आवश्यकता रोची बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर अग्रवाल आपन आलोचना पाई।